दोस्तों ये लंगड़ा और अंधा आता है और इसका सोने का मटका लेकर भागने लगता है। फिर ये देखकर चौंक जाता है और हंसने लगता है। फिर बोलता है, अरे ये लंगड़ा और गूंगा मेरा सोने का मटका लेकर भाग रहा है। हाँ हाँ, और अपने दोस्त तो बोलता, जल्दी आओ एक चीज दिखाते हैं। फिर कुछ देर इसका दोस्त आ जाता है और बोलता है, कौन सा चीज है? फिर ये बोलता है, ओ देखो लंगड़ा को कैसे भाग रहा है। और ये बोलता है, चलो पीछा करते हैं, और चल देता है। फिर ये बोलता है, अरे जल्दी भागो, वो सब आ रहा है। फिर दूसरा बोलता है, अरे मेरा पैर दुख गया। तभी ये बोलता है, अरे इसको जाने दो, तब हम लोग खाना खा लेते हैं। और बैठकर खाना खाने लगता है। फिर कुछ देर खाने के बाद पीछे करना लगता है। अब आगे जो हुआ ये देखने से पहले अगर आप भी काली माता से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में जय काली मां जरूर लिखें। अंत में ये लंगड़ा और अंधा गाड़ी में बैठकर भाग जाता है और पीछा करते रह जाता है।